इस वीडियो में आपको दिखाया जाएगा रोड की कंस्ट्रक्शंस में इस्तेमाल होने वाला सबसे अहम प्रोडक्ट, जिसको इंजीनियरिंग लैंग्वेज में सब बेस कहा जाता है। हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे कि क्रशिंग प्लांट एक दिन में कितने टन सब बेस प्रोड्यूस करता है। आप देखेंगे इस वीडियो में। अभी आप देख रहे हैं एक स्टोन से भरी हुई ट्राली जिसमें पानी को ड्राई किया जा रहा है। ये पानी इस ट्राली में कहाँ से आया और इसको क्यों ड्राई किया जा रहा है, ये हम दिखाएंगे आपको। और ये देखें, इस आदमी के हैमर की मदद से ट्राली के बैक गेट को ओपन करने के बाद इसके साथ क्या हुआ। जब एक बड़ा स्टोन प्लांट के मेन बॉक्स में अटक जाए तो इसको वाइब्रेटर की मदद से किस तरह से ऑटो हैमर में गिराया जाएगा। प्लांट चलने के दौरान अगर ऑटो हैमर खाली हो जाए तो इसमें स्टोन को किस तरह गिराया जाएगा, देखें इस वीडियो में। ये देखिए, ऑटो हैमर खाली होने के बाद जब वाइब्रेटर को ऑन किया गया तो सारे स्टोन्स ऑटो हैमर में ऑटोमेटिकली गिर गए।
आप देख सकते हैं वो ट्राली जिसमें से पानी को निकाला जा रहा था। इस ट्राली में पानी जब पहाड़ों को ब्लास्ट किया जाता है तो उनके नीचे से ज़मीनी पानी निकल आता है और लोडिंग के दौरान पत्थरों के साथ ही पानी ट्रालियों में आ जाता है, जिसकी वजह से प्लांट पे पहुंचने के बाद पानी को ड्राई करके उसके बाद स्टोन्स को प्लांट में गिरा दिया जाता है। अगर हम पत्थरों को पानी के साथ ही प्लांट में गिरा दें तो प्लांट के नीचे ऑटोमेटिक मोटर्स लगी होती हैं, जिसमें इलेक्ट्रिक शॉक लगने का खदशा ज़्यादा बढ़ जाता है। इसलिए सबसे पहले पानी को ड्राई किया जाता है और उसके बाद फिर प्लांट में क्रशिंग के लिए डाल दिया जाता है। एक बार फिर ऑटो यहाँ पर खाली होने के बाद जब वाइब्रेटर को ऑन किया गया तो एक बड़ा पत्थर जो कि रुका हुआ था प्लांट में जा गिरा।
अभी प्लांट बंद हो रहा है। जो तफसीलात रह गई हैं उसको हम मज़ीद नेक्स्ट वीडियो में डिटेल से आपके साथ शेयर करेंगे। इस वीडियो के स्टार्ट में बताई गई बातों की मज़ीद तफसीलात को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल रॉक प्रो को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको इसकी मज़ीद इन्फॉर्मेशन दे सकें। क्रशिंग प्लांट के मतलब अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में